मुर्गा छाप का यहाँ पे मिर्ची लगा दी गई और जलाने के लिए यहाँ पे सेटिंग भी तैयार है। देखते हैं सारी एक साथ जलती हैं या नहीं। आधियों की छिछी छुली हैं, आधी की नहीं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रखिएगा और वीडियो को सब्सक्राइब भी करिए। चला इधर कौन है? हट जा हट जा। ओफो, ये तो चित्थाड़ा उड़ गया है मेरा भाई। ये देखिए पटाखे का।